हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आज की मेरी इस नई वीडियो पे। तो आज की इस नई वीडियो पे आज हम रिव्यू करने वाले हैं एचपी का कीबोर्ड। तो ये कीबोर्ड मैं अनबॉक्स तो करके नहीं दिखा सकता क्योंकि मैं इसे पहले खोल चुका हूँ, लेकिन ये नया नवेला है। आज की वीडियो में एचपी के कीबोर्ड को अनबॉक्स करके रिव्यू बताऊँगा मैं एचपी के कीबोर्ड की। तो सबसे पहले हम इसके बाहर की बिल्ड क्वालिटी की बात कर लेते हैं सबसे स्टार्टिंग में। तो जैसे कि देख सकते हैं बिल्ड क्वालिटी आपको प्रीमियम लगेगी और कीबोर्ड भी काफ़ी अच्छा खासा हैवी है। और जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं नॉर्मल फंक्शन कीज़ तो दे रखी हैं, साथ ही आप देखेंगे इस कीबोर्ड के अंदर 4 मल्टीमीडिया कीज़ भी हैं। जैसे आजकल तो तब भी कई कीबोर्ड में मल्टीमीडिया की आ गई हैं, एचपी के सिर्फ इस एक कीबोर्ड में ही ऐसी 4 मल्टीमीडिया कीज़ हैं। तो सबसे पहले हम इन मल्टीमीडिया कीज़ की बात कर लेते हैं। तो जो हमारे यहाँ पे सबसे पहला बटन है वो है पावर ऑन ऑफ का। इससे जैसे ही आप कीबोर्ड पे काम करें, आप जैसे ही दबाएंगे आपको मॉनिटर ऑफ हो जाएगा, एक और बारी दबाएंगे तो मॉनिटर ऑन हो जाएगा। उसके बाद सेकंड पे आती है हमारी वॉल्यूम अप और ये होगी वॉल्यूम डाउन, और ये म्यूट का बटन है। तो मैंने इनको यूज़ करके देख चुका हूँ, ये काम करती हैं अच्छी खासी। यहीं पे आपके आगे कैप्स लॉक, स्क्रोल लॉक और नम लॉक वाली कीज़ हैं। यहाँ पे आपको नम लॉक पैड भी देखने को मिल जाता है, आजकल कई कीबोर्ड्स में नहीं भी आता है। अगर हम इसको टर्न करके पीछे की बात करें तो पीछे में जैसे कि आप देख सकते हैं, अगर मैं कैमरा के ऊपर अच्छे से फोकस कर पाऊँ तो आप देख पाएंगे कि इसके पीछे इसका मॉडल नंबर लिखा हुआ है। तो अब हम पीछे स्पेसिफिकेशंस की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे मेड इन चाइना लिखा हुआ है। तो आजकल वैसे भी ज़्यादातर चीज़ें चाइना में ही बनती है। यहाँ पे आपको इसके स्टैंड्स मिल जाएंगे। स्टैंड्स ठीक ही क्वालिटी के हैं, ज़्यादा मैं ये नहीं कहूँगा अच्छी क्वालिटी के हैं, ठीक क्वालिटी के हैं, लेकिन ड्यूरेबल है काफ़ी और अच्छा वेट सह सकता है। बीच में अगर आप ज़्यादा प्रेशर डालेंगे तो ये थोड़ा बहुत बेंड करता है, लेकिन उतना चलता है। अब हम जैसे बात कर लेते हैं इसकी केबल की। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कोई ब्रेडेड केबल आर नहीं है, ये बस एक नॉर्मल केबल है, लेकिन तब भी थोड़ी थिक है। आजकल कई केबल्स बहुत पतली पतली आती हैं। उसके बाद हम अगली जो चीज़ की बात करेंगे वो है इसकी यूएसबी। तो ये नॉर्मल यूएसबी 2.0 पोर्ट है, ये गोल्ड प्लेटेड नहीं है। अगर गोल्ड प्लेटेड होता तो अच्छी बात होती, लेकिन अब बजट ओरिएंटेड कीबोर्ड है तो इसके अंदर हमें गोल्ड प्लेटिंग तो नहीं दिखने को मिली है। लेकिन आप देख सकते हैं नॉर्मल कीबोर्ड है और यहाँ पे ये काफ़ी स्टर्डी बिल्टेड है। और अगर ओवरऑल मैं कीबोर्ड की लुक की बात करूँ तो लुक वाइज ये बहुत ही ज़्यादा क्लासी लगता है और अच्छा कीबोर्ड है। ओल्ड फैशन टाइप है लेकिन अच्छा है, कई लोगों को अच्छे कीबोर्ड्स की ज़रूरत पड़ती है। अब हम बात करते हैं इसके कीज़ की आवाज़ की। तो जैसे कि आप देख सकते हैं आ ही रही होगी माइक्रोफोन में कीज़ की आवाज़, थोड़ी ज़्यादा आवाज़ करते हैं ये। अगर मैं आराम से भी प्रेस करूँ तो फिर तब भी आएगी शायद से, देख सकते हैं। इसलिए मैं, अगर आप चाहते हैं कोई साइलेंट कीबोर्ड लेने की, तो मैं आपको ये कीबोर्ड बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूँगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है। मान लीजिए जैसे अगर मैं हल्के से भी टाइपिंग करता हूँ तब भी इसमें बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है। अब सेकंड बात करते हैं हम गेमिंग की। तो गेमिंग वाइज अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो फिर अच्छा ही कीबोर्ड है, क्योंकि मैं इसे 1-2 दिन तक यूज़ करके देखा गेम खेलने के लिए, मुझे कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है और मैं आराम से अपने हाथ को सारे बटन के पास जल्दी जल्दी ला सकता हूँ। ज़्यादा बड़ा भी नहीं है ना ही ज़्यादा छोटा है, एकदम एकदम कॉम्पैक्ट साइज़ का है। और दूसरी जो मैं बात करूँगा वो ये है कि आप नॉर्मली जैसे ही आप इसको मदरबोर्ड को टर्न करेंगे तो आपको कई मदरबोर्ड्स में यहाँ पे ऐसे छोटे से होल्स मिल जाते हैं वाटर और डस्ट को बाहर निकालने के लिए, तो इसमें वो नहीं है। तो अगर आप वो ढूंढ रहे हैं कहीं भी किसी भी मदरबोर्ड कीबोर्ड के ऊपर, तो मैं आपको ये सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप ये वाला कीबोर्ड खरीदिए क्योंकि इसके पीछे में वो एयर आउटलेट नहीं है बिल्कुल भी। आप जैसे देख सकते हैं यहाँ पे बस ये छोटे से 2 हैं और इनसे ज़्यादा कुछ नहीं होगा। और आप देख सकते हैं कि आप खुद जानते होंगे कि कीबोर्ड बहुत जल्दी गंदे हो जाते हैं, उनके अंदर बहुत ज़्यादा मिट्टी आ जाती है। तो फिर अगर इसके पीछे में अगर ज़्यादा छेद होते तो अच्छी बात होती, लेकिन अब जब ये बजट ओरिएंटेड है तो हम इससे और कुछ एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते। वैसे आप पीछे की साइड देख सकते हैं, यहाँ पे एक काफ़ी अच्छा ज्योमेट्रिकल पैटर्न दे रखा है। लेकिन और वैसे कीबोर्ड भी बहुत स्टर्डी वाइज और लुक वाइज काफ़ी अच्छा लगा मुझे, एकदम स्टर्डी है। मैं इसे काफ़ी देर तक मैंने इस पर वर्क करा है, मुझे बिल्कुल भी इस पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मल्टीमीडिया फंक्शन कीज़ भी आराम से काम करती है। एक बटन क्लिक करती है आपका म्यूट हो जाएगा, तो अगले ही में हो जाएगा आपकी वॉल्यूम अप डाउन। तो बस आज की वीडियो के लिए मैं बस आपको यही बताना चाहूँगा, ये था मेरा फुल इन डेप्थ रिव्यू अबाउट द एचपी कीबोर्ड। और इसका मॉडल नंबर और बाकी सारी डिटेल्स और बाइंग लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आपने मेरी इस वीडियो को देखा। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक बटन को प्रेस कीजिए।